दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का MK इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि हम आप सभी जानते हैं, जो टीवी मैकेनिक हैं या खास करके बोर्ड मैकेनिक हैं, वो तो ये होम थिएटर बनाने में थोड़ा भी दिक्कतदारी उनको महसूस नहीं होता है। लेकिन जो हमारे नए नए कारीगर हैं, जिन्होंने कि अभी हाल फिलहाल में जो है इस लाइन में कदम रखा है, उनके लिए कभी कभी क्या होता है, जो कुछ ऐसे फॉल्ट आ जाता है जिसमें कि कन्फ्यूजन हो जाती है। और रही बात जो होम थिएटर की, तो होम थिएटर में तो नॉर्मल सी बात है, जो ज़्यादातर जो मैंने बताया है, जो ऐसी ख़राब होता है तो आवाज़ चिरचिराएगा, फटेगा, तो उस सिचुएशन में हम लोग ऐसी चेंज कर देते हैं। लेकिन जो आज मेरे पास फॉल्ट आया है, इस फॉल्ट में हमने देखा है कि कुछ ऐसा ही फॉल्ट है जिसको कि जानकारी ज़रूरी है देना आप लोगों को। तो इसलिए आपने शायद देख लिया होगा कि जैसे ही मैं वॉल्यूम कंट्रोल का ट्यूनिंग करता हूँ, तो इसमें क्या है, एक ट्रेन की सीटी की आवाज़ आ रही है। और इसको रिपेयर करना जितना हम मामूली समझते हैं उतना मामूली है नहीं, इतना साधारण नहीं है। क्योंकि इसमें ना तो कोई वायर की कटिंग होती है या वायर डिस्कनेक्ट होता है, ना हमारा कंट्रोल ख़राब होता है, ना हमारा एसी ख़राब होता है, ना हमारा सप्लाई ख़राब होता है। तो फिर दिक्कत होता कहाँ पे? तो मैंने भी पहली बार देखा है इस तरह का फॉल्ट, तो मैंने कहा जो आपको जानकारी दे देना चाहिए, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आई होप कि वीडियो आपके लिए भी कार्यरत होगा, और खास करके नए जो मैकेनिक हैं वो तो काफ़ी पसंद करने वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, नहीं तो लाइक नहीं कीजिएगा, मैं ऐसा कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। मैंने देखिए जो इसमें ये कस्टमर का कहना है कि इसमें चूहा चला गया था इसके अंदर। तो चूहा ने कोई ऐसा नुकसान नहीं किया है, हल्का, हालांकि बूफर जो स्पीकर है 4 इंच का इसके अंदर लगा हुआ धमक के लिए, उसको हल्का सा जो है उसने डैमेज कर रखा है, लेकिन वो भी बदलने की स्थिति में नहीं है, वो चल जाएगा। शर्त की इसमें जो प्रॉब्लम है, ये सीटी की आवाज़ जो आ रही है, हमें इसको रिपेयर कंप्लीट करना है। और ये जब तक सीटी की आवाज़ नहीं बंद होगी तब तक थोड़ा सा जो है भद्दा लगता है होम थिएटर बजाने में। आवाज़ तो आ रही है, लेकिन जो कंट्रोल को हम माइनस प्लस करते हैं, कम ज़्यादा करते हैं, तो इस तरह का फॉल्ट आता है। मैंने इसमें काफ़ी छानबीन किया है, और जो कि आप काम करते हुए मुझे देख भी पा रहे हैं कि मैंने इसमें जो है कई तरह से जो है छानबीन किया, वायर वगैरह सभी चेक किया मैंने, आगे पैनल का, पीछे इसके IC बोर्ड का, मैंने सभी जो है छानबीन करने के बाद मुझे जो फॉल्ट नज़र आया वो मैं आप लोगों के सामने रिपेयर करने वाला हूँ। इसमें कोई कटपिट नहीं होगा। हाँ, ये आवाज़ जो है मैं बाद में एडिट कर रहा हूँ, कारण ये कि जिस टाइम ये आया हुआ था फॉल्ट, उस टाइम कस्टमर इसको हैंड टू हैंड बनवाने के लिए आया था। तो कस्टमर के सामने थोड़ा सा जो है बातचीत करना और वीडियो बनाना, वीडियो पे कमेंट्स करना, वो कमेंट्री करना, वो थोड़ा सा ख़राब लगता है, क्योंकि दुकानदार को इससे थोड़ा सा लोग आजकल भी ये समझते हैं देखो वीडियो बना रहे हैं, तो वो वाली कहानी। इसलिए मैंने उसमें उस टाइम जो है गुप्त रूप में वीडियो तो बना लिया, लेकिन आवाज़ में आप लोगों को जानकारी के लिए आवाज़ देना ज़रूरी समझा, तो मैं आवाज़ दे रहा हूँ। इसमें मैंने सभी वायरिंग चेक कर लिया कि आगे का वायरिंग, पीछे का वायरिंग, बैक कवर का, मैंने सभी वायरिंग चेक कर लिया। मुझे कोई वायरिंग में मिसिंग नहीं नज़र आया। चूहा जाने का मतलब था कि कहीं ना कहीं कोई वायर कट कर दिया हो या कुछ ऐसा मिसिंग कर दिया हो। तो मैंने जहाँ तक चेक किया मुझे कहीं भी कुछ नज़र नहीं आया। तो आखिरकार में इसमें फॉल्ट है क्या, जो कि ये सीटी की, जैसे ही मैं होम थिएटर में सप्लाई देता हूँ तो ये सीटी की आवाज़ आती है, और जो सीटी की आवाज़ है वो आप प्रायः सुन सकते हैं इसमें। तो वीडियो पे बने रहिए। आखिरकार इसमें आपको एक ऐसा जानकारी होगा कि आप भी कहेंगे कि वाह क्या बात है। तो ये जो वायरिंग देख रहे हैं, मैंने जो कंट्रोल का वायरिंग आया हुआ है और बेस्ट और ट्रैवल का वायरिंग आया हुआ है IC के बोर्ड से, उसको मैं ये मल्टीमीटर के प्रोड से जो है दोनों साइड कनेक्ट करके देखता हूँ, और इस साइड जिस पिन को कनेक्ट करता हूँ उसी पिन को मैं उस साइड भी उसी वायर को ट्रेस करके उस दूसरे तरफ भी ट्रेस कर रहा हूँ कि क्या पता अगर वायरिंग कटा होगा तो ये हमारा फॉल्ट ठीक हो जाएगा, फिर हम बाद में वायरिंग कर देंगे। दोनों हाथ मेरा क्लोज है, इस वजह से मैं बैक कवर का पिक्चर नहीं दिखा पा रहा हूँ आपको, सिर्फ फ्रंट का मैं दिखा रहा हूँ। तो ये मैंने सभी वायरिंग को जो है अच्छी तरह से
चेक कर लिया। और ये जो फॉल्ट है दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ कंट्रोल का वायरिंग जो आ रहा है, सप्लाई आ रही है, कंट्रोल करने की जो इसमें ऐसी से ग्रिड आ रही है और उसको एडजस्ट करने की क्षमता है, उसी बीच में जो है ये फॉल्ट मुझे नज़र आया। तो चलिए, अभी इधर मैंने ये वायरिंग चेक कर लिया है, सभी वायर हमारा ठीक है। और अब एक बार हम इस साइड में आए और इस साइड में आकर के क्या किया, मैंने बहुत बारीकी से अच्छी तरह मैंने इसके ऊपर गेस किया, थिंकिंग किया, जो आखिर ये फॉल्ट आ कहाँ से सकता है। तो आखिरकार में मुझे एक चीज़ नज़र आया, जो यहाँ पे मैंने देखा, जो हमारा 20-30 ऐसी से जो सैटेलाइट स्पीकर का कंट्रोलिंग आता है, मेन वॉल्यूम, उस पे क्या है, जो 2 पीएफ लगा हुआ है और दोनों पीएफ को मैंने देखा, जो कहीं ना कहीं इसमें कुछ मिसिंग होगा तो इस तरह से फॉल्ट आएगा। हालांकि सोल्डिंग मुझे नज़र नहीं आया ऐसा गलत, सोल्डिंग ठीक ठाक था। फिर भी मैंने कहा जो इसको थिनर से मैंने अच्छी तरह साफ़ किया किट को, और थिनर से साफ़ करने के बाद जहाँ पे मैं अभी सोल्डिंग कर रहा हूँ, यहाँ पे जो दोनों ऐसी है, वूफर का ऐसी छोड़ करके जो दोनों हमारा सेटअप का ऐसी है, उन ऐसी पे से जो ग्रिड गया हुआ है वॉल्यूम कंट्रोल के ऊपर, मैं उसको जो है कंफर्म कर रहा हूँ और कम्प्लीटली सोल्डिंग कर रहा हूँ। कहीं रिसोल्ड तो नहीं है, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कहीं कोई पीएफ या कैपेसिटर में लूज कॉन्टैक्ट तो नहीं है। तो मैंने वही चीज़ अभी जो है कर रहा हूँ। और उसके बाद जो है तो दोस्तों, मैंने इसको अच्छी तरह से जो है सोल्डिंग कर दिया है जहाँ जहाँ मुझे शक था, और मैंने ऑन कर दिया है और दिखाते हैं। देखिए, अब जो है इसमें ऊपर का जो आवाज़ पहले सीटी मार के आता था वो हमारा ठीक हो गया। और एक बार आउटपुट स्पीकर चेक कर लेते हैं। दे रहा है, और जो हमारा वॉल्यूम कंट्रोल कम ज़्यादा करने पे जो है स्विचिंग की आवाज़ आ रही है, वो हमारा ठीक हो गया। इस तरह के फॉल्ट में कई बार क्या होता है, कंफ्यूजन इसलिए रहता है कि कोई स्पेयर ख़राब होता नहीं और फिर भी जो है हमें चकमा देता रहता है। अगर आइंदा के लिए कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है आप लोगों के सामने, आप लोग वीडियो को अगर देख लिए होंगे तो थोड़ा आपको हेल्प ज़रूर होगा। तो चलिए, एक बार हम इसका ब्लूटूथ फिर भी गाना बजा के सुना देते हैं। हालांकि इसका एक वीडियो दिया था, लेकिन उसमें अच्छी तरह से मैंने बताया नहीं था, तो मैंने कहा क्या पता कन्फ्यूजन हो। ये आप देखिए, जहाँ पे जो दोनों पीएफ है, यहाँ पे जो ऑडियो आउटपुट है, ऐसी से जो ऑडियो ग्रिड को आउट करता है ये पीएफ के द्वारा, दोनों ऐसी का, वो पीएफ जो है हमारा लूज था, इस वजह से ऐसा फॉल्ट आ रहा था, कंट्रोलिंग हमारा काम नहीं कर रहा था। तो अब जो है हमारा ये सेट कंप्लीट हो गया है। अब इसको मैं बैक कवर लगा करके और ब्लूटूथ पे एक बार गाना सुना करके मैं वीडियो क्लोज करूँगा। आई होप कि आप लोगों के लिए कार्यरत वीडियो होगा। तो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही नए नए ट्रिक के साथ में मैं आता रहता हूँ अपने चैनल के माध्यम से। तो आप सुन सकते हैं, इसका आवाज़ जो है एकदम कंप्लीट हो गया, ब्लूटूथ भी इसका अच्छा खासा काम कर रहा है। तो फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद, आभार, थैंक यू सो मच।